टैंटाना इन दोनों के वीडियोस जल्दी आ रहे हैं चैनल पे। ओए होए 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 क्या लुक लग रहा है। अपुन ने बनाया इनको और देख के अपुन को एकदम खतरनाक लग रहा है। लगता है किसी ने कंपनी में बहुत ज़्यादा इनोवेशन करके बनाया है। लेकिन भैया हम बताता है बहुत बढ़िया ये टेस्टिंग वीडियोस जल्दी आ रहे हैं चैनल पे। स्टे करो, देखने को मिलेगा जल्दी ही। और तुम अपने घरों में ऐसे सेटअप कैसे बना सकते हो वो भी बताऊंगा अगले वीडियो में। स्टे ट्यून।